उर्मिला जी आपके लिए एक बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। बड़े प्यार से लिखा है जी आपके लिए शायरी को। आपके साथ रहते रहते मैं चाहत सी हो गई। उर्मिला जी कि आपके साथ रहते रहते हमें चाहत सी हो गई, आपसे बात करते करते हमें आदत सी हो गई, आदत सी हो गई। एक पल भी न मिले तो न जाने बेचैनी सी रहती है। आपसे दोस्ती निभाते निभाते हमें मोहब्बत सी हो गई, मोहब्बत सी हो गई।